चलो ब्रेक से पे हटा दो, पहले रेस पे करो हल्का हल्का, जब चलती है हल्का हल्का रेस देना, क्लच छोड़ दो, हल्का हल्का क्लच छोड़ो, ज़्यादा मत छोड़ना सर। हाँ और छोड़ो क्लच थोड़ा सा बस। क्या कर रहे हो गुरुजी आप, फिर छोड़ दे रहे हो क्लच को। बताओ जैसे चल रही है ना तो थोड़ा सा रेस भी तो दो सर शांत में। चलो ये कर दिया तो मज़ा आ जाएगा। स्टार्ट फर्स्ट गियर, क्लच जितने चल रही है वहीं पर रखो, होल्ड करो। आप क्या कर दे रहे हो गाड़ी, अरे सर स्टार्ट तो है, गाड़ी क्यों पकड़ो उसको। फर्स्ट गियर हो उस पे सर, गाड़ी के अंदर बैठो ना, क्या करना है प्लान करो ना आगे। बस रेस दो हल्की हल्की। अब क्लच में उठाना, क्लच में उठाना, रेस दो। देखो सर